ये सारे पीच मेरे गार्डन के हैं। पीच यानी आड़ू। आज हम अपने गार्डन आए हैं आड़ू तोड़ने के लिए। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मैं शोभा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कृषि शोभा। तो चलिए आज हम आपको अपना आड़ू का पेड़ दिखाते हैं। ये मेरा आड़ू का पेड़ लगभग 5 साल पुराना है। इस बार इतने फल आए हैं, पत्तों से ज़्यादा इसमें फल दिखाई दे रहा है। बहुत सारे फल आए हुए हैं।